इस वीडियो में देखेंगे जानेंगे कोई भी इन्वर्टर के अंदर इस तरह का आपका फॉल्ट आ जाता है। जैसे यहाँ पे हम इन्वर्टर ऑन किए तो ये देखेंगे तो आवाज़ भी कर रहा है प्लस फ्लैक्चुएट भी कर रहा है। बहुत सी जगह पे क्या होता है, बगैर पावर सप्लाई ऑन किए हुए आपका मेन ऑन्स का इंडिकेटर जलता है। जैसे यहाँ पे स्विच बंद कर दिया गया है। बहुत सी जगह पे क्या होता है, कभी यूपीएस ऑन होता है, कभी मेन ऑन्स होता है। ये ऑटोमेटिक फ्लैक्चुएट करता है, आवाज़ भी करता है, सीटी भी देता है। तो इस तरह का अगर कहीं पे प्रॉब्लम होता है तो कैसे इसे सही करेंगे, रिपेयर करेंगे, ठीक करेंगे, कैसे चेक करेंगे इन्वर्टर ख़राब है या वायरिंग में प्रॉब्लम है। सबसे पहले ये क्लियर करना होता है। अगर इन्वर्टर सही है तो वायरिंग में कहाँ पे कैसे फॉल्ट है, किस तरह से चेक करेंगे। आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से हर स्टेप को ज़रूर देखिएगा। हम आपको प्रॉपर तरह से दिखलाएंगे कि किस तरह से चेक करते हैं और फॉल्ट कहाँ पे है वो भी हम आपको दिखलाएंगे और सही करके दिखलाएंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक गौर से देखिए, सुनिए, समझिए। उसके बाद आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है, सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो जैसे कि ये हमारा इन्वर्टर है और यहाँ पे सबसे पहले हम स्विच को ऑन करेंगे यानी यूपीएस ऑन। यहाँ पे आप देखेंगे तो थोड़ा ये आवाज़ करेगा इस तरह से और फ्लैक्चुएट कर रहा है जो इंडिकेटर है यूपीएस ऑन का। अभी इसमें चार्जिंग पावर सप्लाई हम नहीं दिए हैं। चलिए इसे ऑन करते हैं। जैसे इसे चार्जिंग पावर दे रहे हैं करंट, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये आपका चार्ज भी हो रहा है और यहाँ पे किसी तरह का आवाज़ नहीं हो रहा है। लेकिन अगर इसे ऑफ करते हैं तो फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो फिर ये शुरू हो गया। तो इस तरह से यह आवाज़ कर रहा है। अब यहाँ पे सबसे पहले इसके बैक साइड जो आउटपुट सॉकेट होता है इसमें देखेंगे तो यहाँ पे टॉप लगा हुआ है, इसे हम निकालेंगे। एक चीज़ और, यहाँ पे 2 वायर आपको दिख रहा होगा आउटपुट में। एक वायर भी निकाला जा सकता है लेकिन बहुत से कंडीशन रहते हैं जहाँ पे 2 वायर निकाला जाता है। तो एक वायर भी रहेगा तो ये फॉल्ट आता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे टॉप निकालते हैं हम। टॉप निकालने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आवाज़ इसका बंद हो गया, यानी जो आवाज़ हो रहा था वो आवाज़ ख़त्म हो गया। यहाँ पे फिर हम चार्जिंग ऑन करते हैं तो यहाँ पे अच्छी तरह से ये चार्ज हो रहा है। पहले भी चार्जिंग में सही था, किसी तरह का आवाज़ नहीं था। लेकिन अभी जैसे कि हम जो आउटपुट है वायर उसे निकाल दिए हैं, उसके बाद आपका चार्जिंग ऑफ है, यूपीएस ऑन है, तो भी ये प्रॉपर तरह से काम कर रहा है। यानी जो फॉल्ट है वो हमारे आउटपुट वायर में है, वायरिंग में है। इन्वर्टर हमारा सही है। अब इसका जो है हमें फॉल्ट यानी जो प्रॉब्लम है उसे ढूंढना है और सही करना है। सबसे पहले हम आपको ये बतला दें, बहुत सी जगह पे और भी तरह के फॉल्ट होते हैं। जैसे आपका चार्जिंग पावर सप्लाई नहीं दिया गया है लेकिन इंडिकेटर जलता है, ठीक है। जैसे स्विच ऑफ है लेकिन इंडिकेटर जल रहा है। बहुत सी जगह पे क्या होता है, कभी यूपीएस ऑन हो जाता है, मेन ऑन हो जाता है, यानी दोनों इंडिकेटर फ्लैक्चुएट करते रहता है। तो ये भी वायरिंग का ही फॉल्ट होता है। इन्वर्टर का भी फॉल्ट होता है लेकिन ज़्यादातर वायरिंग का फॉल्ट होता है। तो कैसे सही होगा, बहुत सी जगह पे क्या होता है, कुछ देर के बाद ये आपका फ्लैक्चुएट करता है। जैसे यूपीएस यहाँ पे हम ऑन करते हैं, अब देखिए ये थोड़ा देर फ्लैक्चुएट करेगा, उसके बाद सही रहेगा, फिर कुछ देर बाद होगा। कभी कभी क्या होता है 1-1 घंटा में ये फ्लैक्चुएट होता है। तो ये सब फॉल्ट से ही होता है, यानी प्रॉब्लम जो वायरिंग का रहता है उससे होता है। तो चलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे फॉल्ट ढूंढते हैं। मात्र छोटा सा फॉल्ट होता है और बड़ा भी होता है, तो इसको कैसे ढूंढेंगे। सबसे पहले हम आपको दिखला देते हैं। यहाँ पे इसके अंदर हम इस इन्वर्टर से वायरिंग किए हैं और इसके अंदर अपना लोड चलाते हैं। लेकिन हमें फॉल्ट ढूंढना है, किसी भी बोर्ड में हो सकता है, आपके किसी घर में भी हो सकता है। तो कैसे ढूंढते हैं वो चीज़ हम आपको दिखलाएंगे। यहाँ पे ये सब बोर्ड है हमारा। तो सबसे पहले क्या होता है, ये देखा जाता है कि हमारा वायर किधर से आ रहा है। यानी जैसे इन्वर्टर है, यहाँ हमारा बैक साइड से गया है, हम वायरिंग किए। अगर नहीं किए हैं तो क्या होगा, हम देखेंगे कि वायर किधर गया है, उधर हमें छुड़ाना होगा। जैसे हमारा इधर से वायर गया है तो हम क्या करेंगे, एक बोर्ड को यहाँ पे खोलेंगे। जैसे यहाँ पे हम इस बोर्ड को चलिए खोलते हैं और देखते हैं इस बोर्ड में तो प्रॉब्लम नहीं है। जैसे इसे हम इस तरह से खोल देंगे, इसको कवर को हटा लेंगे। उसके बाद जो स्क्रू है इसको हम खोल देते हैं और यहाँ पे फटाफट हम स्क्रू खोलेंगे। आप अपना आसानी से, आराम से, सही तरह से खोलिएगा और सावधानी से खोलिएगा। प्रॉब्लम कभी कभी क्या होता है, बॉक्स में कोई वायर टच कर जाए तो करंट भी हो सकता है स्क्रू पकड़ने पे। यहाँ पे बोर्ड खोलने के बाद देखेंगे
तो यहाँ पे किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल साफ़ सुथरा है। जो जॉइंट है, जो टेप वगैरह है, उसमें भी किसी तरह का कुछ नहीं है, एकदम फ्रेश है, यहाँ पे फॉल्ट नहीं है। अब थोड़ा सा हम आगे चलेंगे और दूसरा बोर्ड खोलेंगे। सबसे पहले इसको थोड़ा सा हटा देते हैं और यहाँ पे एक बोर्ड है, इसमें जो टॉप लगाया गया इसे हम फ़िलहाल निकाल देते हैं यहाँ से। इसको चलिए हम क्या करेंगे, इस तरह से निकाल देंगे। उसके बाद इस बोर्ड को ओपन करेंगे। चलिए इसको भी हम कवर को हटा करके स्क्रू को फटाफट यहाँ पे खोलते हैं और उसके बाद स्क्रू निकालते हैं और इस तरह से बोर्ड खोलते हैं। बोर्ड खोलने के बाद हम इसमें देखेंगे क्या प्रॉब्लम कुछ तो नज़र आ रहा है, जैसे शॉर्ट लग जाता है, जल जाता है, टच कर जाता है। तो यहाँ पे भी लगभग हमारा बोर्ड साफ़ दिख रहा है, किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे एक आपको फ्लेक्सिबल दिख रहा होगा, तो ये है आपका बड़ी अर्थ, जो 8 नंबर का कॉपर वायर होता है वो है, यहाँ पे अर्थिंग किया गया है। तो ये अलग मैटर है कि अर्थिंग का वायर आया है, यहीं पे कनेक्ट हुआ है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे किसी तरह का हमारा प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है, जैसे शॉर्ट लग जाए तो वायर कहीं जल जाए या आपस में चिपक जाए, जैसे इन्वर्टर का वायर और मेन वायर क्या होता है आपस में टच कर जाता है, तो ये ज़्यादातर इस तरह का फॉल्ट आता है। तो यहाँ पे हमारा सही है, लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो इन्वर्टर का वायर है इसको हम खोल देते हैं, जो इनपुट है, और फिर यहाँ से जो जा रहा है लूप करके दूसरे बोर्ड में हम खोल देते हैं। इससे क्या होगा, हम फिर पावर दे करके, यानी इसके अंदर लाइन दे करके चेक कर सकते हैं कि यहाँ तक हमारा सही है या यहाँ ही ख़राब है। जैसे क्या होगा, अगर यहाँ तक सही होगा हमारा तो हमारा प्रॉपर तरह से इन्वर्टर काम करेगा, तो इसका मतलब आगे प्रॉब्लम है। और उसके बाद अगर नहीं होता है, फिर फॉल्ट होता है, तो आगे प्रॉब्लम नहीं है, इसके पीछे प्रॉब्लम है। ये किया जाता है ख़ास करके आधा जो है, जैसे 4 रूम है तो 2 रूम का लाइन काट करके देखा जाता है कि आगे फॉल्ट है कि पीछे फॉल्ट है, ये चेक करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरह से वायर को हटा देते हैं। चलिए वायर को हम हटा देते हैं, उसके बाद फिर यहाँ पे हमें लाइन देना होगा। चलिए इस वायर को यहीं पे छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे हम वायर को छोड़ दिए, लेकिन ये वायर हमारा जीआई बॉक्स में टच कर रहा है, इसे हम हटाएंगे यहाँ से, नहीं तो फिर इसमें बड़ी अर्थ का वायरिंग हुआ है, कहीं पे भी थोड़ा सा लीकेज होगा तो शॉर्ट लगेगा। फिर हम चलिए क्या कहते हैं, इन्वर्टर के पास चलते हैं और इन्वर्टर में जो टॉप है हमारा उसे लगाना होगा और देखना होगा कि क्या फिर हमारा आवाज़ कर रहा है, जो फ्लक्चुएशन था वो फिर हो रहा है क्या हमारा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, टॉप को इस तरह से लगाएंगे। तो यहाँ पे हम टॉप लगा दिए, उसके बाद किसी तरह का आवाज़ तो अभी तक नहीं सुनाई दे रहा है। इंडिकेटर देखते हैं, यहाँ भी सही तरह से काम कर रहा है, यानी हमारा इन्वर्टर भी सही है। फ़िलहाल चलिए हम चार्जिंग ऑन करते हैं। पहले तो पावर सप्लाई जब चार्जिंग ऑन करते थे तो सही रहता था, फिर भी हम एक बार ऑन ऑफ करके देख लेते हैं, जैसे ये सही है। फिर चलिए इसे ऑफ़ करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं तो ये तो सही है, किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं है, ना किसी तरह का आवाज़ है ना कुछ है, यानी हमारा सही लग रहा है। चलिए हम फिर टॉप को निकालते हैं और टॉप को निकालने के बाद फिर हम चलते हैं और हमारा जो फॉल्ट है वो समझिए कि यहाँ तक जो बोर्ड में हमने वायर हटाया है यहाँ तक वायरिंग हमारा सही है, इसके आगे वायरिंग में फॉल्ट है, यानी प्रॉब्लम इसके आगे है। यहाँ पे ये जो बोर्ड वगैरह है, चाहे इसके अंदर भी बोर्ड है, तो इधर कहीं प्रॉब्लम नहीं है। जो प्रॉब्लम है आगे है हमारा। तो इसके लिए क्या होगा, आगे जो बोर्ड है उसको हम खोलेंगे। जैसे इस साइड हमारा बोर्ड है, तो चलिए इस साइड ये बोर्ड है, उसके बाद और भी नीचे बोर्ड है। तो सबसे पहले चलते हैं नीचे, जिधर से आ रहा है अब उधर से चेक करते हुए आएंगे। जैसे कि ये बोर्ड है और इसके आगे की ये है, इसको हम ओपन करते हैं, क्योंकि उसके बाद यहीं पे आ रहा है हमारा वायर और उसके बाद आगे जा रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरह से खोलेंगे और इस बोर्ड को फटाफट खोल देते हैं यहाँ पे, और उसके बाद देखते हैं इस बोर्ड के अंदर कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। तो यहाँ पे इस तरह से हटाएंगे, यहाँ पे भी तो लग रहा है लगभग सही है, किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है, फ्रेश है एकदम, बिल्कुल किसी तरह का फॉल्ट नहीं है। ठीक है, एकदम फ्रेश दिख रहा है। लेकिन इसके अंदर देखेंगे वायर वगैरह कहीं पे तो नहीं चिपका हुआ, नहीं जला हुआ है। लेकिन देखिए एक फ़ॉल्ट दिख रहा है हमको, जैसे कैमरा में आपको नहीं दिख रहा है, रुकिए हम आपको दिखलाते हैं प्रॉपर तरह से। जैसे इस तरह से हम करते हैं, देखिए वायर एक ब्लू कलर का वो आपस में डैमेज यानी ज़्यादा मुड़ गया, वहाँ पे आप ध्यान दीजिए। चलिए वैसे नहीं होगा, हम थोड़ा आपको नज़दीक से दिखाते हैं कैमरा से, ताकि आप समझें कि हम कहाँ कह रहे हैं। सभी वायर को गौर से देखना होता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे भी ये जो ब्लू वाला वायर है, रेड को पकड़े हैं नहीं, उसके बाद आपको ब्लू का दिख रहा है, क्योंकि इन्वर्टर का वायर हमारा ब्लू ही है फेस और ब्लैक न्यूट्रल है। न्यूट्रल बहुत सारा लूपिंग भी रहता है, यानी कॉमन रहता है, तो एक ही वायर डाला जाता है, तो फेस का डाला जाता है। जैसे इसमें हमारा प्रॉब्लम है, जैसे ये देखिए वायर हमारा छिला हुआ है यानी कट है,
यानी पीवीसी यहाँ पे नहीं है। और ये क्या होगा, ये टच होता है। अब कहाँ कहाँ टच हो सकता है, अगर मानते हैं बड़ी अर्थ से टच होगा तो वहाँ पे ओवरलोड होता है और आपके इन्वर्टर पे ओवरलोड लिख देता है, क्योंकि शॉर्ट एक तरह से लग जाता है। या अगर न्यूट्रल से टच होता है तो शॉर्ट लग जाएगा, लेकिन अगर मेन से कहीं टच कर रहा है जैसे फेस वगैरह से, तो वही फ्लैक्चुएट करता है, यही प्रॉब्लम होता है। तो हम इस पर सबसे पहले टेप लगाएंगे और उसके बाद चेक करेंगे कि हमारा प्रॉब्लम सही हुआ या अभी प्रॉब्लम है। हो सकता है यहीं पे हमारा प्रॉब्लम हो या आगे प्रॉब्लम हो। जब इसको हम टेप लगा के चेक करेंगे, यानी ये वायर तो अभी अलग है, टेप नहीं लगाएंगे तो भी चेक कर सकते हैं, लेकिन हम इसमें टेप लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद देखते हैं प्रॉब्लम हमारा सही होता है या फिर वही रहता है। ज़्यादातर यही छोटी छोटी प्रॉब्लम होती है, वायर कहीं पे आपस में चिपक जाता है किसी कारण, जलने से या हीट होने से, या छिल, जो जैसे कि ये समझिए छिल दिया गया है, पीवीसी यहाँ से रिमूव है, यानी डैमेज है वायर, इसमें से वायर आपका निकल गया। अब वहीं कहीं पे आपका टच कर गया, जैसे किसी सॉकेट में हम लोग कनेक्शन करते हैं तो उसमें वायर थोड़ा सा निकला रहता है, तो वो सब टच कर जाता है। प्रॉब्लम यही सब होता है, ख़ास करके जो मेन लाइन और आपका इन्वर्टर का लाइन आपस में कहीं पे टच होता है, या तो हीट होकर के चिपक जाएगा आपस में, वायर जल जाएगा तब उस टाइम पे होगा, नहीं तो कहीं पे बाई मिस्टेक वायर छिला गया है तो वो छूट जाता है और वहीं कहीं पे जाकर टच करता है। तो यहाँ पे हम टेप लगा दिए। अब टेप लगाने के बाद अब क्या करना होगा, सबसे पहले हमको जो वायर हम हटाए थे ना, जैसे यहाँ पे इस वायर को हमें जोड़ना होगा, उसके बाद ही हम चेक करेंगे ना। यहाँ इसके आगे हम पावर सप्लाई दे दिए, तो इसके आगे हमारा सही हो रहा है या वो फॉल्ट जो है दूसरा है, ढूंढना पड़ेगा कि हाँ क्या है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फेस को आपस में जॉइंट करके अच्छी तरह से यहाँ पे कस दिया है, फिर न्यूट्रल को भी हम यहाँ पे कस देंगे। उसके बाद फिर हमको चेक करना होगा लाइन देख करके। जैसे यहाँ पे हम कस दिए हैं प्रॉपर तरह से, जिस तरह से कनेक्शन पहले था उस तरह से कर दिए हैं। अब उसके बाद चलेंगे हम फिर इन्वर्टर के पास, और इन्वर्टर के पास जो टॉप हम निकाले हैं आउटपुट का, इसे हम लगा देंगे। तो चलिए क्या करते हैं, यहाँ पे हम इसे लगाते हैं। इसे लगाने के बाद हम देखेंगे किसी तरह का आवाज़, तो यहाँ पे अभी तक तो किसी तरह का आवाज़ नहीं हुआ, तो फ्लैक्चुएशन भी नहीं है, लगभग लग रहा है सही है। फिर भी हम क्या करेंगे, पावर सप्लाई ऑन ऑफ करके देखेंगे, क्योंकि संतुष्टि ज़रूरी है। 2 बार 4 बार या हम 10 मिनट 20 मिनट 25 मिनट तक वेट करके भी चेक करेंगे। फॉल्ट ज़्यादातर होता है जो कभी 10 मिनट 20 मिनट बाद आता है। वो क्या होता है, कभी कभी बोर्ड में दीमक लग जाता है या वहाँ पे नमी का सीज होता है, जैसे पानी जो होता है वो सिम उठाता है, उस जगह पे भी फॉल्ट होता है जो 10 मिनट 20 मिनट बाद फ्लैक्चुएट करता है। तो यहाँ पे तो अभी हमारा प्रॉब्लम जो है लग रहा है सही हो गया, किसी तरह का फ्लैक्चुएशन नहीं है। और ये देखिए हम पावर दिए हैं तो ये भी सही है। अगर हम पावर को ऑफ़ कर दे रहे हैं उसके बाद भी ये सही तरह से काम कर रहा है, यानी अभी तो ठीक काम कर रहा है। यहाँ पे जैसे कि हम पावर बंद कर दिए तो ये देखिए अच्छी तरह से काम कर रहा है, किसी तरह का फ्लैक्चुएशन या आवाज़ कुछ भी नहीं है। तो ये छोटी छोटी फॉल्ट होती है, ठीक है, क्योंकि जब आपस में जब तक मेन से कनेक्ट नहीं हो या कहीं पे सिम उठा करके कनेक्ट नहीं हो, यानी इन्वर्टर का फेस और मेन लाइन का फेस कहीं से थोड़ा बहुत लीकेज नहीं मिलेगा, तब तक ये फ्लैक्चुएशन नहीं आएगा। ये ऐसा होता है, या बड़ी अर्थ से टच कर जाए तो वो तो डायरेक्ट शॉर्ट लगेगा और इन्वर्टर आपका ओवरलोड लिख देता है, या न्यूट्रल फेस आपका टच कर जाए तो भी आपका ओवरलोड लिख देता है। तो यहाँ पे हमारा सही है। अब हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हम चलेंगे बोर्ड के पास और वहाँ पे हम कसेंगे। जो बोर्ड हम खोले हुए हैं उसको हमें कसना होगा, और यहाँ पे चलिए हम क्या करते हैं, बोर्ड को कस देते हैं। टेप हम लगा दिए। यहाँ पे हम सबको समझा देते हैं फॉल्ट होता कैसे है। जैसे देखिए वायर को हम लोग ऐसे मोड़ के बोर्ड में डालते हैं, जैसे देखिए ऐसे मोड़ते हैं ना, तो ये वायर चला जाता है। कभी बड़ी अर्थ के पास वायर छिला हुआ है तो वहाँ टच कर जाएगा, या इस तरह करेंगे तो ये हमारा, ये देखिए जो मेन लाइन का फेस है इसमें टच कर रहा है। तो हमारे हिसाब से लग रहा है कि ये इसी तरह से मोड़े थे तो ये इसी में टच कर रहा था, ठीक है। तो इस चीज़ को भी देखा जाता है कि हाँ, अगर वायर कोई छिला हुआ था, अगर कट था, तो वो कहाँ पे टच हो सकता है, उसकी दूरी कहाँ तक जा रही है और किस तरह जा रही है, किस तरह से टच हो सकता है। तो यहाँ पे हमारा फॉल्ट सही हो गया, तो हम यहाँ पे फिर इस तरह से वायर को करेंगे और इसके अंदर डाल देंगे। इसलिए कभी भी बोर्ड में कोई भी वायर होता है, अगर वो छिला हुआ है,
पीवीसी नहीं है वहाँ पे, तो अच्छी तरह से टेप लगाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि टेप नहीं लगाने पे क्या होता है, शॉर्ट भी लगता है। जैसे न्यूट्रल फेस आपस में टच कर जाए या फेस बढ़िया टच कर जाए तो आपका शॉर्ट लगता है। जैसे ये अभी फॉल्ट था आपका, इन्वर्टर का फेस और मेन लाइन का फेस जब टच करता है तब इस तरह का फॉल्ट होता है। यहाँ पे जो बोर्ड हम खोले थे उसको हम कस लिए हैं। अब चलिए यहाँ पे आप देखेंगे तो फॉल्ट हमारा जो है वो सही है। अभी तो हम चार्जिंग ऑन किए, इसे चलिए हम बंद करते हैं और यहाँ पे देखेंगे तो ये सही तरह से काम कर रहा है। आप 20 मिनट 10 मिनट 1 घंटा भी रोक करके देख सकते हैं, फॉल्ट दोबारा तो नहीं आ रहा है। तो इस तरह से इन्वर्टर में जो फ्लैक्चुएशन होता है, यूपीएस ऑन, मेन ऑन या टिक टिक या इस तरह से फ्लैक्चुएट होता है, तो इस तरह से फॉल्ट को सही कर सकते हैं वायरिंग का। तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा दोस्तों कि इस तरह का फॉल्ट को कैसे सही करते हैं, किस तरह से चेक करते हैं। फिर भी आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है, सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जो घंटी का आइकन है उसे ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कीजिए।